8-9 लोग जुआ खेल रहे थे। तभी पुलिस आ गई। एक जुआरी दौड़ कर सीधा पुलिस की गाड़ी में बैठ गया। पुलिस, तू अपने आप ही क्यों बैठ गया? जुआरी, पिछली बार भी मैं पकड़ा गया था तो सीट नहीं मिली थी, खड़ा होकर जाना पड़ा था। 4 लड़कियां एक साथ बैठकर बोल सकती हैं, तेरा भाई मस्त दिखता है, पहचान तो करा। पर 4 लड़के एक साथ बैठकर कभी नहीं बोल सकते कि तुम्हारी बहन मस्त दिखती है, पहचान तो करा। लाशें बिछ जाएंगी, लाशें। गांव में आग लगी थी, सामान के साथ बकरी भी जल गई। लोगों ने जली बकरी को रोस्टेड मीट की तरह नमक लगाकर खा लिया। दिक्कत तब हुई जब बकरी टहलती हुई मिली। उससे भी ज्यादा दिक्कत वाली बात, खुजली वाला कुत्ता।